सही। मेरी फोन लेके चली गई। अच्छा शी इज कॉलिंग, टेल हर टू स्टॉप कॉलिंग। स्टॉप कॉलिंग अदरवाइज इट बिकम्स पुअर कनेक्शन कनेक्टेड टू दिस। Got a new link? नया लिंक भेजिए। Yes. Okay, you can see here now. Give me another yes. Anushka says she can see as well as hear me. Others, quickly connect and tell me. Wait for 2 minutes. Okay, very nice. Chalo. Suyash, then Shingarika. And who's this just like that? And Kushi Kumar. Okay, now so we are delayed. Okay, we'll quickly go through now. You know, we had studied about centripetal force yesterday. We had understood that if a body is going round in uniform circular motion, okay, then there is a force which is acting at every point on it, which is perpendicular to it. Okay, which means it is acting radially towards the center, and that's why the direction keeps on changing. And because the direction keeps on changing, hence it is accelerated motion. Okay, and the acceleration is known as centripetal acceleration, and the direction of this acceleration is towards the center. That is what we had studied yesterday. Today we go to centrifugal force. I move out, it focuses. Okay, and we read it out. What is centrifugal force? A force assumed by an observer moving with the body in the frame of rotation. Mind you, I've underlined it, moving with the body in the frame of rotation, which means the observer also is rotating along with the body. Okay, the force is assumed by the observer to act in a direction away from the center of circular. Now, this again is something of importance. Assumed. The observer has assumed that there is a force acting. Now, why did he have to assume it? आखिर उसको कल्पना करने की जरूरत क्यों पड़ी? एक काल्पनिक फोर्स सोचने की जरूरत क्यों पड़ी? Okay, so for that we take a example of a merry-go-round and we'll understand. Before going there, I'll tell you 2 points about it. The first one is that the direction of this centrifugal force is away from the center. We have already seen in the definition of the centrifugal force. It is away from the center, which means it is opposite as that of centripetal force. The second thing, many of you will think if it is opposite, then it will be force of reaction. We had studied in class 9 that every action has an equal and opposite reaction, right? So kids would start wondering that is it the force of reaction? So please remember that the action and reaction forces are never on the same body. They are on two different bodies. So this is not the force of reaction. Okay, and it is also assumed, it is not a real force. Okay, so let's understand why the observer had to assume this. So we take the example of a merry-go-round. Merry-go-round mein aap jhule ho, ghode lage hote hain, haathi lage hote hain, uske upar bacche baith jate hain, and then it goes round and round, isn't it?
So two people are about went for a merry-go-round. Okay, one person says he doesn't want to do because he says I start puking, मुझे उल्टी आने लगती, चक्कर आने लगते. He's standing out. We denote him by M. Okay. The other person is sitting on this chair, which is almost at the center of the merry-go-round. उसके सामने एक बॉल टंगी हुई है रस्सी से. Okay. When the merry-go-round starts, okay, the ball is in front of him because of the tension. It feels what force on it? A centripetal force. Okay. So this man who is watching, for him, the ball is going round in a circular motion as denoted by the dotted line. Anybody any doubt? क्यों जा रही है? सबको मालूम है कि नहीं है? Yes. बॉल क्यों उसको सर्कुलर मोशन में दिख रही है? हमने कल पढ़ा था. क्यों दिख रही है? Give me the answer quickly. क्यों उसको बॉल सर्कुलर मोशन में दिख रही है? क्यों बॉल का डायरेक्शन घड़ी घड़ी चेंज हो रहा है? क्यों वो एक्सेलरेटेड मोशन में है? वेटिंग फॉर योर रिस्पॉन्स. वॉट सुयेश यू से यस यस वॉट वॉट फोर्स इज मेकिंग इट डू दैट? आई नॉट वेट फॉर लॉन्ग, वी ऑलरेडी लेट. ओके, इट इज द सेंट्रीपेटल फोर्स. सेंट्रीपेटल फोर्स बिकॉज ऑफ द टेंशन ऑन दिस रोप. Okay, and what will be its direction? Its directions will be towards the center, radially. So the centripetal force for this person is making the ball go in uniform circular motion. जबकि जो A पे था, जब A वाला घूम रहा है मेरी गो राउंड में, तो ये बॉल बिल्कुल उसके सामने स्टेशनरी है. Isn't it? Ball, एक बार very nice ना, अनुष्का से centripetal. Correct, अनुष्का. तो अब जब मेरी गो राउंड घूम रहा है तो वो बॉल जो है वो उसके सामने स्टेशनरी है. जहां जहां वो जा रहा है बॉल उसके सामने सामने वैसे ही जा रही है. ओके, सो इफ फॉर फ्रॉम हिज पॉइंट ऑफ व्यू द बॉल इज स्टेशनरी. ऑफ कोर्स वी नो दैट देयर इज सेंट्रीपेटल फोर्स एक्टिंग ऑन द बॉल. तो भैया अगर एक फोर्स एक्ट करेगा तो एक्सेलरेशन होगी, इजंट इट? बॉडी मूव करेगी. तो ये स्टेशनरी कैसे है? So he imagines, he assumes कि इस बॉल के ऊपर एक फोर्स लग रहा है जिसका कि मैग्नीट्यूड सेम सेंट्रीपेटल फोर्स के बराबर है, लेकिन उसका डायरेक्शन सेंट्रीपेटल के ऑपोजिट है. ओके, सो नाउ दिस फोर्स इज एक्टिंग ऑन द सेम बॉडी, एक सेंटर की तरफ, एक सेंटर से अवे. सो इट बैलेंसेज एंड हेंस द बॉडी इज जीरो. एवरीबडी अंडरस्टूड? यस, नो? Okay, very nice. Thumbs up. So you have understood. Now we go one step ahead. ठीक है, हम एक step और आगे जाते हैं. अब मैं क्या करता हूं कि मैं जब ये घूम रहा था तो मैं इस रस्सी को काट देता हूं, या रस्सी समझो टूट जाती है. Got it? टूट जाती है. तो अब क्या होता है, ये बॉडी ऑब्जर्वर यहां था, यहां आया तो उसको ये बॉडी यहां दिखी, बॉल अब यहां पे जाती हुई दिखी, यहां आया तो उसको ये बॉल यहां जाती हुई दिखी. Got it? So now he can see that the ball is going away from him in a straight path. Right? हमने सेंट्रीपेटल फोर्स को बंद कर दिया. हमने बोला एक सेंट्रीफ्यूगल है, एक सेंट्रीपेटल है, दोनों ऑपोजिट डायरेक्शंस में, तो दोनों बैलेंस कर रहे हैं, तो स्टेशनरी. हमने धागे को काट दिया, धागे को काट दिया, टेंशन खत्म, मतलब सेंट्रीपेटल खत्म. लेट मी रीड. पीयूष हैज रिटन, सर व्हाई इज द सेंट्रीपेटल? बिकॉज सेंट्रीपेटल इज सेंटर सीकिंग, हाउएवर मैन इज सीइंग द बॉल गोइंग अवे फ्रॉम हिम. ओके, वी विल गो देयर. दैट सेंट्रीफ्यूगल. ओके, दैट सेंट्रीफ्यूगल. इसीलिए तो हमने अज्यूम किया, इसको एक्सप्लेन करने के लिए तो हमने अज्यूम करा कि एक फोर्स है जो कि उसको दूसरी तरफ लेके जा रहा है. अदरवाइज हम इस मोशन को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे थे. आई विल टेल यू द रियल कॉज आल्सो. ओके, एट प्रेजेंट जस्ट अंडरस्टैंड व्हाई डिड वी अज्यूम अ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स. ओके, सो अब इस बंदे को ये ऐसे घूम रहा है तो वो बॉल टूटी, अब यहां आई, यहां आई, उसको वो बॉल अपने से दूर जाती हुई दिख रही है. ठीक है, जैसे हम हिंदी मूवीज में देखते हैं, वो हीरोइन का हाथ पकड़ाया हुआ है, वो कह रहा है छोड़ना नहीं है, देन इट स्लिप्स एंड द हीरोइन गोज अवे इनटू द वैली. नहीं, ओके, सेम वे द बॉल नाउ इज टू द ऑब्जर्वर ए, नाउ द बॉल इज मूविंग अवे फ्रॉम हिम. ओके, स्लोली द बॉल इज गोइंग अवे फ्रॉम हिम. सो इफ आई रिमूव द सेंट्रीपेटल,
Now this ball is going away from him in a straight path. And this person also now does not see the ball going around. He also sees the ball going. We have already understood which direction it will be. It will be direction tangent. So you can see it is going in a tangent direction, same as that tangent drawn at that point. Got it? Where the string detached. Got it? Now, why does it go away? See, it goes away because a body tends to stay in its state of rest or motion. So, jab wo humne kaata, to wo motion mein thi aur wo dur chali ja rahi hai. Got it? पर हम स्टेशनरी क्यों हैं, हम वो एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे थे. तो उसको एक्सप्लेन करने के लिए हमने अज्यूम करा कि एक फोर्स है जिसका कि मैग्नीट्यूड सेम सेंट्रीपेटल के बराबर है, और सेंट्रीपेटल अगर सेंटर सीकिंग है तो वो सेंटर से अवे है. गॉट इट? जस्ट टू एक्सप्लेन दैट, लेट मी क्विकली गो टू द नेक्स्ट पॉइंट. आई होप ऑल ऑफ यू हैव अंडरस्टूड द एक्सपेरिमेंट एंड यू हैव ऑल्सो अंडरस्टूड द ऑब्जर्वेशंस. इसको वो गोल गोल घूमता दिख रहा था, जो अंदर बैठा था उसको स्टेशनरी दिख रही थी. फिर हमने उसकी एक्सप्लेनेशन भी पढ़ ली, ठीक है, कि इसको गोल गोल घूमता इसलिए दिख रहा था क्योंकि इसके हिसाब से सेंट्रीपेटल अंदर था. उसको स्टेशनरी इसलिए दिख रही थी क्योंकि वो इमेजिन करता है कि एक और फोर्स है जो कि बैलेंस कर रहा है. एवरीबडी अंडरस्टूड? वेरी नाइस. आई एम गेटिंग यसेस. पीयूष सेज यस सर. पीयूष okay, no, Piyush Kumar Gupta says not understood, okay, and Anushka says yes sir, and Suyash says yes sir, Khushi says yes sir. So one person didn't understand, don't worry, I'll explain it to you once again. We don't have much time today, we lost a lot of time, okay. तो पहले जिसको भी नहीं समझ में आया, पहले हम आपको इसका एम का पॉइंट ऑफ व्यू तो अच्छे से समझ में आ गया होगा, वो हमने कल समझाया था. इसको सर्कुलर मोशन में जाती हुई क्यों दिख रही है, क्योंकि इसको यहाँ से दिख रहा है कि सेंट्रीपेटल फोर्स उस बॉल को अपनी तरफ खींच रहा है. अगर वो खींचेगा तो उसकी वेलोसिटी चेंज होती जाएगी. वेलोसिटी क्यों चेंज हो रही है, क्योंकि उसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है, तो उसको वो सर्कुलर मोशन में जाती हुई दिख रही है. इसका पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर हो गया. इसका पॉइंट ऑफ व्यू, अब इसका पॉइंट ऑफ व्यू, इसको बॉल सामने क्यों दिख रही है, यहां क्यों खड़ी है, इसको एक फोर्स जो टेंशन ऑन द स्क्रीन स्ट्रिंग इज पुलिंग द बॉल टुवर्ड्स हिमसेल्फ. ओके, तो अगर कोई और फोर्स नहीं होता, एक फोर्स है जो बॉल को उसकी तरफ खींच रहा है, तो बॉल उसकी तरफ जानी चाहिए थी ना. देयर शुड बी एक्सेलरेशन. ओके, पर ये एक्सेलरेट नहीं हो रही है, तो भैया कैसे एक्सप्लेन करें इस मोशन को कि फोर्स भी लग रहा है और बॉल मूव भी नहीं करेगी. सो ही ब्रिंग्स इन अ imaginary force, the centrifugal force, and the centrifugal force को वो imagine करता है कि उसका magnitude same है as the centripetal, पर उसका direction different है. अब ये उसका reaction force भी नहीं है. reaction force दो अलग अलग bodies पे करती है, तो एक ही body पे दो force काम कर रहे हैं, दोनों का direction opposite है, इसीलिए हमने पढ़ा है दोनों एक दूसरे को cancel out कर देंगे. तो इस हिसाब से अब इसकी explanation हो गई. So he assumes it. ओके, सो इसकी डेफिनेशन भी यही है, बस यही है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है. दैट द ऑब्जर्वर इफ ही इज मूविंग विद द बॉडी इन द फ्रेम ऑफ रोटेशन, देन ही अज्यूम्स दैट अ फोर्स इज एक्टिंग एंड दिस फोर्स इज अवे फ्रॉम द सेंटर, राइट. ब्रेकिंग ऑफ द बॉल ऑल्सो यू हैव अंडरस्टूड द स्ट्रिंग. ओके, वेन द स्ट्रिंग ब्रेक्स देन नाउ ही सीज दैट द ball is going away. Why is that happening? That is happening because the body tends to stay in its state of motion. Okay, done everybody. Now isme bahut simple tha, bas yahi tha. Ab iski main summary aapko bata dun. Okay, to jo humne aaj padha hai aapki book mein ye nahi hai, isko dhyan se sunna. Agar ye dhyan se sunoge to aapko aaj jo humne sikha centrifugal force ke bare mein, वो आप पूरा एक समरी समझ में आ जाएगी. ओके, सेंट्रीफ्यूगल इज अ अपैरेंट फोर्स. पहले तो ये है, इट इज नॉट अ रियल फोर्स, इट इज अ अपैरेंट फोर्स, इट इज अ इमेजिनरी फोर्स, इट इज अ फिक्शियस फोर्स. हमने उसको इमेजिन करा है, एक्चुअली में उस तरह का कोई फोर्स एग्जिस्ट ही नहीं करता है. ओके, दूसरा इसका जो डायरेक्शन है वो हम सेंट्रीपेटल के उल्टा लेते हैं. ओके, तो सेंट्रीपेटल अगर सेंटर सीकिंग है तो ये सेंटर से अवे जा रहा है रेडियली. ओके, क्यों होता है वो मैंने लास्ट में बताया,
inertia of motion. Okay, it is caused by the inertia of the body. As the body's path is continuously redirected, the centrifugal force is in a direction opposite to the direction of the centripetal force. Samajh mein aa gaya? I'll read it out once again. Centrifugal force is that apparent force that draws a rotating body away from the center of rotation. Body ko center of rotation se dur leke ja raha hai. Yahan pe aapko dikh raha hai, dur leke ja raha hai. Theek hai? So it is that force that draws a body away from the center of rotation. किस कारण होता है? सेंटर इनर्शिया के कारण. इट इज कॉज्ड बाय द इनर्शिया ऑफ द बॉडी एज द बॉडीज पाथ इज कंटिन्यूसली रीडायरेक्टेड. ठीक है, जो बॉडी का पाथ है, जब तक ये सेंट्रीपेटल था तब तक वो रीडायरेक्ट हो रहा था, बार बार उसका डायरेक्शन चेंज हो रहा था. जैसे ही हमने सेंट्रीपेटल हटा दिया तो उसको टैंजेंट डायरेक्शन में जाना है, तो वो अपने उस टैंजेंट डायरेक्शन में, मैंने कल भी करके दिखाया था, यू नो रिमेंबर, आईडी कार्ड को घुमाया और छोड़ दिया तो इट वेंट एंड हिट ओवर देयर. ओके, तो जैसे ही मैंने सेंट्रीपेटल हटाया, बिकॉज ऑफ इट्स इनर्शिया ऑफ मोशन इट कंटिन्यूज टैंजेंटली इन इट्स डायरेक्शन, राइट, एंड इट इज इमेजिनरी, इट इज ऑपोजिट टू दैट ऑफ सेंट्रीपेटल, इट्स मैग्नीट्यूड इज सेम एज दैट ऑफ सेंट्रीपेटल बट इट्स डायरेक्शन इज डिफरेंट. दैट्स इट, यू नो नीड टू नो ओनली दिस मच. ओके, दे आस्क यू डिफरेंस, जैसे 2017 में पूछा था, 2017 में पूछा था, हाउ डज यूनिफॉर्म सर्कुलर, नो नॉट दिस वन, दिस इज डिफरेंट, कहाँ पूछा था, लेट मी चेक इट अप. ओके, चलो, आई डोंट नो, सम ईयर इट वाज आस्क्ड, आई हैवंट नोटेड इट ओवर देयर, वन ईयर इट वाज आस्क्ड दैट व्हाट इज द डिफरेंस, योर सिलेबस आल्सो सेज दैट द चाइल्ड शुड नो the difference between the centripetal and the centrifugal force. So now that I've explained, can you quickly tell me one by one? Okay, till the time I erase, tell me one by one, what are two differences between centripetal and centrifugal? No answers. Difference between centripetal and centrifugal. Yeah, somebody says one is center seeking and the other is away from the center. Other difference? One is real, the other is assumed. Okay? Anything else? Okay, now this is 2017 question and it says how does uniform circular motion, how does uniform circular motion differ from uniform linear motion? This we have discussed very nice. Yeah, I've got some messages coming. One is accelerated. Okay, very quick. Okay, which one is accelerated? The uniform circular is accelerated motion. Very nice. Accelerated. Okay, and here acceleration is equal to zero. Very nice. 1 point done. What is the second one? Real and fictitious, इसमें कहां से आ गया? Real and fictitious पिछले में था, centrifugal और centripetal में. Piyush, next one. पहला तो देखो वहीं से मिल रहा है एक. One is circular, one is linear. Okay, one is traveling in a circular path. Okay, so the motion is in circular path, and here the motion is in a linear path, a straight line path. Okay. और आगे बताओ. एक्सेलरेटेड बता दिया, किसने बताया था ये? किसने बताया था? रिट्रैक्ट कर लिया किसी ने, आई डोंट नो व्हाई. दैट वाज द करेक्ट थिंग यू सेड. वन इज एक्सेलरेटेड, द सर्कुलर मोशन इज एक्सेलरेटेड, द अदर इज नॉन, आई मीन द एक्सेलरेशन इज जीरो इन द अदर वन. नेक्स्ट पॉइंट, इसमें यूनिफॉर्म सर्कुलर में डायरेक्शन चेंज होता जा रहा है. डायरेक्शन इज कंटिन्यूअसली चेंजिंग. ओके, डायरेक्शन इज
continuously changing, whereas here the direction is not changing. Straight line में सीधा जाता जा रहा है. Got it? Very simple. So three differences we have given. One is उसकी हेडिंग से ही मिल जाएगा यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन. तो इन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन द बॉडी गोज अराउंड इन अ सर्कुलर पाथ. यूनिफॉर्म लीनियर मोशन द बॉडी इज गोइंग मूविंग इन अ स्ट्रेट पाथ. सेकेंड वन, दिस यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन इज अ एक्सेलरेटेड मोशन. ओके, एंड यूनिफॉर्म लीनियर मोशन उसमें वेलोसिटी सेम रह रही है, डायरेक्शन सेम रह रहा है, तो जीरो एक्सेलरेशन, नो एक्सेलरेशन. ओके, फाइनली इसमें डायरेक्शन हमेशा चेंज होता जा रहा है और इसमें डायरेक्शन नहीं चेंज हो रहा है. इसमें डायरेक्शन चेंज हो रहा है, वेलोसिटी चेंज हो रही है, उसमें ना वेलोसिटी चेंज हो रही है ना डायरेक्शन चेंज हो रहा है. डन एवरीबॉडी, वन मोर क्वेश्चन. ओके, वी स्टार्टेड लेट टुडे बिकॉज ऑफ ऑल दीज नेटवर्क इश्यूज. आई टेक वन मोर क्वेश्चन एंड देन वाइंड अप दिस क्लास. दिस चैप्टर इज ओवर. ओके, दिस वॉज द लास्ट टॉपिक, अ वेरी स्मॉल टॉपिक. सो दिस चैप्टर इज नाउ ओवर. यू विल गेट अ टेस्ट ऑन द एंटायर चैप्टर. Today study, whatever doubts you have, you can always message them to me, okay? And I'll clear your doubts. This chapter should be thoroughly done and we then start with the next chapter. I give you one more question of the board, ICSE board 2018. Okay, it says, why is the motion of a body moving with a constant speed along a circular path said to be accelerated? Okay, it says a body is moving with constant speed. Okay, along a circular path, then how is it accelerated? This all of you know. By the time I have written, somebody must have answered. As velocity is variable, Ayush Kumar Dikshit says. Velocity is variable. Okay, Ayush ke alawa aur kisi ne kuch kaha? Nahi, aur kisi ne kuch nahi kaha. So Ayush is right. Okay, it is accelerated because though the speed is same, ye humne kal padha tha, though the speed is same, but the velocity is changing every instant. Velocity ka direction abhi yahan tha to abhi yahan ho gaya to abhi yahan ho gaya. It is changing every instant. Okay, and if the velocity's direction is changing, it means it is accelerated motion. ठीक है, acceleration किस force के कारण आ रहा है? Acceleration आ रहा है एक center seeking force जिसको हम कहते हैं centripetal force. ठीक है, acceleration का direction क्या है? Acceleration का direction भी center की तरफ है. Got it? One more question I'll take. We started late. I had planned many things. I had to cut short everything. I'll have to address these network issues quickly. Okay, one more question I take. This is 2016. Okay, it says a stone of mass M. Okay, a stone of mass M is rotated in a horizontal circular path. Okay, horizontal. जैसे हम कल वो घुमा रहे थे आई कार्ड को. Horizontal circular path. Mass हम रोटेट कर रहे हैं हॉरिजॉन्टल सर्कुलर पाथ में विद अ यूनिफॉर्म स्पीड. ओके, टाइंग इट विद अ थ्रेड, स्ट्रॉन्ग थ्रेड. सो नाउ आंसर, इज द स्टोन मूविंग विद यूनिफॉर्म स्पीड और वेरिएबल स्पीड? दिस ऑल ऑफ यू कैन आंसर. इज द स्टोन मूविंग विद यूनिफॉर्म स्पीड और वेरिएबल स्पीड? एक स्टोन लिया है, उसको एक बहुत ही मजबूत रस्सी से बांध लिया है और उसको वर्ल कर रहे हैं. वेरी नाइस. This is Piyush Kumar Gupta says uniform. We studied this. We spent a whole period yesterday. It is uniform speed. Next, velocity. Velocity. Next, uniform speed is correct. Just like that, Anushka, Suryash, all of you are right. Congratulations, children. Tell me about the velocity now. Tell me about the velocity. अभी बहुत बार discuss कर लिया velocity. पिछले question में भी velocity के बारे में पूछा गया था. लिखो तब तक मैं अगला क्वेश्चन पढ़ रहा हूं. ओके, देन इज द स्टोन, दिस इज न्यू फॉर यू, ये क्वेश्चन अभी तक हमने नहीं पूछा है. इज द स्टोन मूविंग विद यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन? वेरिएबल इज करेक्ट, वेलोसिटी इज वेरिएबल. सुयश सेज, वैभव सेज, करेक्ट. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट, दिस इज द लास्ट फॉर द डे.
is the stone moving with uniform acceleration? What is the direction of acceleration? पहली बार आप acceleration के बारे में पूछ रहे हैं. हमने एक पत्थर को बांधा हुआ है, रस्सी में घुमा रहे हैं. ओके, हमने बोल दिया स्पीड कॉन्स्टेंट है, यूनिफॉर्म है. हमने बोल दिया वेलोसिटी वेरिएबल है. अब पूछ रहे हैं कि एक्सेलरेशन कैसा है. एक्सेलरेशन कैसा है, एक्सेलरेशन का डायरेक्शन किधर है. ओके, एक्सेलरेशन का डायरेक्शन पीयूष सेज अलोंग द टैंजेंट. नो पीयूष, दैट इज द डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी. दैट इज द डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी. जो एक्सेलरेशन है उसका डायरेक्शन होगा टुवर्ड्स द सेंटर. उसका डायरेक्शन होगा टुवर्ड्स द सेंटर. आप देख रहे हो वेलोसिटी ऐसे थी, फोर्स एक्ट इधर को करा, द फोर्स टर्न्ड इट. ओके, सो द एक्सेलरेशन विल ऑलवेज बी टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द सर्कुलर पाथ. राइट, दैट्स ऑल फॉर द डे. आई एम सो सॉरी फॉर द डिलेज एंड ऑल द ट्रबल, एंड थैंक यू वेरी मच फॉर बियरिंग विद मी. नाउ दैट द चैप्टर हैज कम टू एन एंड, प्लीज गो थ्रू इट. Mark the doubts. We'll again discuss the doubts in the coming classes. I'll take one doubt class wherein I'll address only your doubts, and then we go in for a test. Right? Thank you very much. See you, children.